हेलो फ्रेंड्स, मेरे नाम से आमिर, आप देख हमारे सॉफ्टवेयर यूट्यूब चैनल। तो आज दिखाने वाला पबजी गेम में टावर के ऊपर चढ़ के। तो आप सभी ने बहुत सारे जगह जैसे ब्रिज के ऊपर चढ़ा होगा या फिर रेडियो टावर के ऊपर चढ़ा होगा। तो उसके अलावा भी एक और टावर है गेम के अंदर, तो उस टावर पर चढ़ना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो उसके मैं आप सबको चढ़ के दिखाऊंगा। अगर आप सब उस ट्रिक को जान जाओगे तो बहुत ही आसानी से आप चढ़ पाओगे और चढ़ के किसी प्लेयर को छुप के मार सकते हो। तो इस पूरा डिटेल के साथ समझाऊंगा, इसलिए वीडियो को स्किप मत करना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे को बता देता हूँ, अगर आप सब मेरे चैनल पर न्यू आए तो कृपया अपने को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना एक नई वीडियो अपलोड करता हूँ, बहुत सारे वीडियो होते हैं। तो चलिए हमसे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप देता हूँ, हिस्ट्री का शॉर्ट आउट जाता है मिस्टर इरेजेबल को। तो उनका भी एक यूट्यूब उन्होंने मुझे मेल करके बताया हिस्ट्री के बारे में। तो अगर आप सभी के पास भी कोई ट्रिक है पबजी गेम के बारे में तो आप सभी मुझे मेल कर सकते हैं। तो मेरा मेल जो होता है अबाउट सेक्शन में आप सबको मिल जाता है, तो आप वहाँ पे मुझे मेल कर सकते हो। अगर आपका ट्रिक अच्छा रहेगा तो मैं आप सभी को भी शॉर्ट आउट दूंगा। तो आप देख सकते हो ये काफ़ी बड़ा टावर है, तो इसी टावर पे हम सब चढ़ने वाले हैं। तो इस टावर को चढ़ने के लिए आपको नॉर्मली इसके पास आना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखो चढ़ने का एक रास्ता दिया गया है, आपको नॉर्मली चढ़ना है। चढ़ने के बाद यहाँ पे आप देखो कि लोहा का रड है, तो इसी रड के सहारे आप सभी को इस टावर के ऊपर चढ़ना है। तो नॉर्मली चढ़ के ऊपर थोड़ा हार्ड है, पर इस प्रकार से अगर आप जंप लगाते हो उसके ऊपर चढ़ोगे तो काफ़ी आप इसके ऊपर चढ़ पाओगे। तो मैं धीरे धीरे इसके ऊपर चढ़ रहा हूँ। मैं चढ़ के मैं आप सबको चारों तरफ व्यू भी दिखा रहा हूँ, जिससे आप सबको अंदाज़ा हो सके कि यहाँ का जो लोकेशन होता है किस प्रकार से लगता है। और यहाँ पे अगर आप जाना चाहते तो यहाँ पे मिल्टा पावर का लोकेशन है, तो मिल्टा पावर में आ जाना। और मिल्टा पावर का आप देख सकते हो जो एम पोजीशन होता है उसी पर जगह पे ये टावर का पोजीशन है। तो यहाँ पे आप आके यहाँ पे चढ़ सकते हो। तो काफ़ी अच्छा चढ़ने का तरीका है। तो यहाँ पे आप देखो नॉर्मली तरीके से मैं चढ़ रहा हूँ। तो अगर यहाँ पे लास्ट सर्कल बनता है तो हो सकता है ये टावर कर सकता है। वैसे तो ये टावर जो है बहुत सारी जगह पे बनाया गया है गेम के अंदर। अगर गेम को तो काफ़ी जगह पे इस तरह का टावर वो बनाया गया है, तो उन सभी टावर पे हो एक बार ट्राई करके देखो तो आप चढ़ सकते हो। तो इस टावर आप जब भी चढ़ो तो थोड़ा स्लोली स्लोली चढ़ना। अगर आप थोड़ा भी हड़बड़ी करोगे तो हो सकता है आप ऊपर से गिर सकते हैं, आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्थ डैमेज हो सकता है। तो मैं आप सबको ऊपर अभी चढ़ के दिखा रहा हूँ। ऊपर चढ़ने के बाद मैं आप सबको नीचे भी उतर के दिखाऊंगा हेल्थ गवाए आप किस प्रकार से उतर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा जगह है, अगर आप यहाँ पे आ जाओगे तो काफ़ी अच्छा तरीका से छुप पाओगे, छुप के किसी प्लेयर को मार पाओगे। तो गेम में आपसे को सभी तरह का स्ट्रेटेजी मालूम होना चाहिए, जिससे होता ही है कि आपसे को कंफर्म हो जाता है। चाहे आप कैंपिंग करके खेलो या फिर रस्ट करके खेल रहे हो, फिर आप सब एक ब्रिज के ऊपर चढ़ के खेलो या फिर टावर के ऊपर चढ़ के खेल रहे हो, तो एक कोशिश करो हमेशा ट्रिक पर टिप्स और एक स्ट्रेटेजी यूज करने का, जिससे हो सके सामने वाला प्लेयर आपको देख ना पाए और आप उस प्लेयर को देख के बहुत आसानी से मार पाओ। तो हमेशा कुछ नया करने की कोशिश करो। तो मैं आपसे को हमेशा कुछ नया दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो आप सब इस वीडियो को तो बताना आपसे को ये अच्छा लगा है। अगर आपसे कोई ट्रिक अच्छा लगे इस वीडियो में हैशटैग यस लिखना। अगर आपसे भी कोई ट्रिक अच्छा ना लगे इस वीडियो में हैशटैग नो लिखना। और देखो फाइनली मैं ऊपर टावर के ऊपर चढ़ चुका हूँ। इसके ऊपर आप सब नहीं चढ़ पाओगे और इसके ऊपर अगर कोशिश करोगे तो आप गिर सकते हो। तो मैं आपसे को नीचे उतर के भी दिखा देता हूँ। तो उतरने के लिए केवल ये करना है, आपको हल्का सा जंप लगाना है। जैसे आप जंप लगाओगे तो साइड पे जाने को आपको धीरे धीरे करके आप नीचे की ओर उतरना है। जैसे आप उतरोगे फाइनली आप पूरा नीचे की उतर चुके हो। तो ये ट्रिक इसी प्रकार से वर्क करता है। आई होप आपसे ये ट्रिक अच्छा लगा होगा। और आपसे ये ट्रिक अच्छा लगे इस वीडियो 5000 लाइक कर देना। और साथ ही साथ अगर आप सब चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को दबा लेना। और मैं इंटरेस्टिंग वीडियो डालने वाला हूँ। तो मैं फिर तो अगले दिन को वीडियो के साथ गुड बाय एंड थैंक यू। Are you listening? Damn.